हे गाइस, होप यू ऑल आर डूइंग वेल। सो गाइस, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि स्किल टेस्ट में टाइपिंग आप कैसे करोगे और कैसे जल्दी से टाइपिंग करके अपनी समय बचा लोगे और कॉपी को फिर से रिवाइज करोगे। तो इस वीडियो के एंड तक बने रहे गाइस, उसके बाद आपको कोई क्वेरीज नहीं रहेंगी टाइपिंग को लेकर। तो वहाँ पर मैं बता दूंगा, इस परीक्षा हॉल में आपको टाइपिंग के लिए एक अलग ही सॉफ्टवेयर मिलते हैं। वो 3 तरह के होते हैं, वहाँ आपको कोई भी मिल सकता है इन तीनों में, ठीक है। मुझे नाम तो नहीं याद है, बट 3 तरह के होते हैं, ठीक है। और इसमें आपको फ़ॉन्ट बताई जाएगी, दिखाया जाएगा कौन सा आपको फ़ॉन्ट यूज़ करना है। आपको अगर नॉर्मल लगे तो आप वही यूज़ कर सकते हो जो भी ऑलरेडी पहले से हो। तो अगर आप अभी प्रैक्टिस कर रहे हो तो मैं आपको बताता हूँ तरीका कैसे करना है। सबसे पहले आपको डिक्टेशन लेनी है। डिक्टेशन आपको जो चैनल यूट्यूब पर अच्छा लगता है उस चैनल से डिक्टेशन ले लो, जितनी भी आपकी स्पीड 80 वर्ड 100 वर्ड। तो डिक्टेशन के बाद आपको करना ये है गाइस कि डिक्टेशन लेने के बाद आपको उसे थोड़ी देर में रिवाइज करना है, पढ़ना है उसे। उसके बाद आप उसे टाइपिंग करनी है उसकी। आप आउटलाइन जिसकी बनाते हो उसे कंप्यूटर में इंग्लिश में टाइप कर लेना, या फिर लैपटॉप है आपके पास तो उससे टाइप कर लेना। और गाइस, अभी आपके पास अब समय नहीं बचा है कि आप टालोगे समय को कि नहीं मैं कल कर लूँगा टाइप, परसों कर लूँगा। अब आपको हर रोज़ 4-5 डिक्टेशन लिखनी है और उसे ट्रांसक्राइब भी कर। अब मैं आपको बता दूँ मैंने कैसे करा था। तो मैं जहाँ पढ़ता था गाइस, मैंने जहाँ से स्टेनोग्राफी सीखी थी वहाँ पर सर ने ही अवेलेबल कराया था रिकॉर्डिंग। तो उस रिकॉर्डिंग को सुनकर मैं लिख लेता था। उसके बाद मैंने यूज़ करी थी सोनमा टाइपिंग एक्सपर्ट, जो कि मैंने पिछली वीडियोस में भी बताया है। मैं लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, आप देख सकते हो। तो उस सोनमा टाइपिंग एक्सपर्ट में मैंने टाइपिंग करी, और उसके अलावा मैंने वर्ड में MS वर्ड में टाइपिंग करी। तो अगर आप सोनमा टाइपिंग एक्सपर्ट यूज़ कर रहे हो, उसकी 38 चैप्टर होती है बिगिनर्स टू प्रो लेवल तक, और आप उसे अगर कंप्लीट कर ले रहे हो तो मैं आपको गारंटी दे रहा हूँ आपकी स्पीड जो है वो 55 प्लस चली जाएगी, और मिक्स्ड कैरेक्टर में 50 प्लस आपकी स्पीड होगी। ये मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आपको ये गारंटी दे रहा हूँ, क्योंकि मैंने ये खुद पर ट्राई करा है, ठीक है। मैंने भी 0 से ही स्टार्ट करा था, पर मेरी आज स्पीड है 60 वर्ड पर मिनट नॉर्मल कैरेक्टर में, और मिक्स्ड कैरेक्टर में है मेरी टाइपिंग स्पीड 57 वर्ड पर मिनट। तो आपको करना ये है कि आप अब जितना ज़्यादा हो सके उतना ज़्यादा आप ट्रांसक्राइब करो डिक्टेशंस को। और ट्रांसक्राइब करने के लिए पहले तो आपको डिक्टेशन लेनी पड़ेगी, तो डिक्टेशन लो, ट्रांसक्राइब करो। अगर मान लो गलती से आप डिक्टेशन किसी दिन नहीं ले पाते हो, या फिर आपके पास समय नहीं बचता डिक्टेशन लेने के लिए, तो आप एक काम कर सकते हो, कोई भी कैलाश चंद्रा की ही ओपन कर लो, और जो आउटलाइंस है उसे देखकर बुक से ही टाइपिंग करना स्टार्ट कर दो। टाइपिंग करना मस्ट है गाइस। जितने जल्दी आपकी टाइपिंग, जितनी ज़्यादा स्पीड होगी उतनी जल्दी आप स्किल टेस्ट से कंप्लीट कर लोगे आपकी टाइपिंग, और एक बार रिवाइज भी कर लोगे। तो आज की इस वीडियो में मैं इतना ही बताऊंगा। कोई और क्वेरी रहती है तो ज़रूर बताएं, क्योंकि आपकी क्वेरी और मेरा आंसर ये हमेशा से चला आ रहा है। तो वीडियो कैसे लगी ज़रूर बताएं। चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए कीप प्रैक्टिसिंग, कीप सपोर्टिंग, बी सेफ। जय हिंद।